बसंती, कुत्तों के सामने मत नाचना। अरे कैसे नहीं नाचेगी, हम कुत्तों ने पैसे दिए। नाच नाच नाच। अब बोलो, हिंदुस्तान मुर्दाबाद। अशरफ अली, अशरफ अली, अशरफ अली, अशरफ अली, अशरफ अली। अपनी फीस लेकर आए? नो। क्यों नहीं लेकर आए? मेरे पापा का ऑपरेशन था मैडम। ऑपरेशन? मेरे पापा प्रेग्नेंट थे। नहीं प्रेग्नेंट, सॉरी, खांसी थी उनको। करंट है इसमें। ठहरो एक मिनट देखता हूँ। देखा देखा क्या, मजाक कर रहा हूँ मैं। एक तेरा, एक मेरा, दो तेरा, दो मेरा, तीन तेरा, तीन मेरा, 50-50 बराबर है। ये अदालत अब तुम्हें फांसी की सजा सुनाती है। अपनी गुनाहों के लिए आप भाड़ में जाइए, लेकिन उससे पहले आप अपनी अंतिम इच्छा बताइए। ऐसा है कि उससे पहले आप 2-4 गाना सुनाइए। हाँ। और हमारी जगह पर आप ही लटक जाइए। हमारे से डर नहीं लगता है।